नमस्कार दोस्तों, सारे भाइयों ने राम राम। भाई आज पहली बार माइक पे वीडियो बना रहा हूँ। देखूँगा भाई आवाज़ कैसी आवा है। यो छोटा ही माइक लिया है, देखो तार आड़ा। देखेंगे भाई इसमें आवाज़ वूज कैसी आवा है। और भाई जिस भाई ने भी मेरा चैनल सब्सक्राइब कराया उसका बहुत बहुत धन्यवाद भाई। भाई सारे भाइयों से हाथ जोड़ कर रिक्वेस्ट है भाई, मेरे सब्सक्राइब तो हो गए हैं लेकिन मेरा वॉच टाइम रह रहा है भाई। सारे भाइयों से रिक्वेस्ट है दोबारा, सारे भाई है ना एक दूसरे से वीडियो शेयर करो ताकि मेरी वीडियो लोगों द्वारा पहुँचे और भाई मेरा वॉच टाइम बच जाए ताकि मेरा चैनल मोनेटाइज हो जाए भाई। और भाई एक बात और बताना चाहूँगा सारे भाइयों ने, जितने भाई नए यूट्यूबर हैं भाई, जितने भी ये यूट्यूब पे 5-6 हैं, ये 10-12 जितने भी हैं यूट्यूब पे लिखे जाओ हैं भाई 8 दिन में मोनेटाइज हो जाएगा, 10 दिन में मोनेटाइज हो जाएगा, ये सारे झूठ बोल रहा भाई कति। ठीक है, 8-10 दिन में किसी भाई का चैनल मोनेटाइज नहीं होता है। ठीक है भाई, इसमें टाइम लगे काफ़ी, मैंने भी काफ़ी दिन हो गए भाई इसमें वीडियो डालते, इबलो तो होया नहीं। आगे हो जाएगा भगवान की दया से, आप भाइयों की सारे भाइयों की दया से हो जाएगा भाई। ठीक है, इसमें है ना भाई कोशिश जारी रखो, सारे जितने भाई मोनेटाइज करवाना चाहते हैं चैनल में, सारे भाई वीडियो डालो इसमें, डेली वीडियो डालो। डेली वीडियो डालोगे जब भी भाई व्यू आवें और वीडियो देखें। भाई मेरे पास तो इतना टाइम नहीं जो हम वीडियो डाल सके इस पर, कहीं जाकर अच्छी अच्छी ड्यूटी करें, इतना टाइम नहीं मिलता भाई। लेकिन फिर भी है ना कोशिश करें हैं थोड़ी बहुत, 1-2 वीडियो शॉर्ट वीडियो या जो करीब बना रहा हूँ 1-2 मिनट की या डाल दूँ भाई। लेकिन मैंने तो इनकी वीडियो देख देख कर भाई मैं बोर हो गया, सारे झूठ बोल रहे हैं। इनका नु है, इनका चैनल मोनेटाइज हो गया, अपना ठीक चल गया इनका काम, अपना ये फेंके जाए झूठ के तूफान पूरे बड़े बड़े। इनके कहे तक कुछ ना करो भाई, झूठ बोलना सारे। अपना ना कोशिश रखो भाई सारे भाई, सारे भाई होगा हो जाएगा चैनल। ठीक है भाई, और भाई सारे भाई वीडियो देख लिया करो, मेरा मोनेटाइज हो जाएगा चैनल। सारे भाई शेयर कर दिया करो, वीडियो देख लिया करो। ठीक है भाई, 10:30 हो गए भाई, लाइव भी आया था, लाइव में कोई जुड़ा नहीं भाई। सब्सक्राइब भाई आप भाइयों की दया से सब्सक्राइब काफ़ी हो गए हैं, ठीक चल रहे हैं सब्सक्राइब तो। लेकिन अभी भाई टाइम वॉच नहीं बद रहा है, सारे भाई वीडियो देख लिया करो। ठीक है भाई, सारे भाइयों ना राम राम, गुड नाइट, जय हिंद।